यूँ तो मैंने आप लोगों के लिए काफ़ी सारी साउंड इफ़ेक्ट रील्स मेरी प्रोफ़ाइल पर अपलोड करी हैं, जिन्हें आप सिंपली यूज़ करके अपने वीडियो में जान डाल सकते हो। लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ साउंड इफ़ेक्ट्स ऐसे होते हैं, जिन्हें हम कितना भी ढूँढ लें, नहीं मिलते। जैसे कि मिट्टी में खेलते हुए बच्चे। तो मैंने सिंपली इस वेबसाइट पर जाकर मिट्टी में खेलते हुए बच्चों का प्रॉम्प्ट ऐड किया और उसने मुझे कुछ ही सेकंड में इतनी अमेज़िंग साउंड इफ़ेक्ट रेडी करके दे दी। अगर आपको ऐसे ही और भी अमेजिंग टिप्स चाहिए तो मुझे फॉलो करना मत भूलना और इस वेबसाइट का नेम आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा।